नहीं है इनकी। असल इतने बंदे सामने बड़े हैं। है पावर अब ये कुछ और तो पैप दे चक के इनके तुसा पसंद नहीं। क्या हरा कैसे मार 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 सही है पेड़ तो सही नहीं रेस पड़ दी ना ये तो पैसे दुख मारे हुए आ बाकी वो पैसे ना वो बहुत आ कट वजा सी पहले ते कितना बोले केड़ा मेरे कट वाला पेज हल्की वाले पेज ने सारे हल्के वाले। मुल्तान में भी रिश्तेदार निकल आएंगे ना ये भी दोस्त यार हमारे 40 मेरा नाम भी ठीक है ना असली पता ही करते हम दूसरी शादी फोन कर देता यार 500 नाम के कहा खान यार इसी तो बात है वो करा पता है ये दुनिया पर तार लिया ब्रेक कर के ਬਰੀਕ ਪਿਚਕਸ ਵੀ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟੈਸਟਰ ये साउंड प्रॉब्लम थी GLI को और अभी हमने इसके टैबलेट बनाए हैं। चलो साहब ही कैम साहब इसके टैबलेट बनाए हमने अभी माशाल्लाह इसको फिट करने लगे हैं। आप हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको साउंड चेक कराएंगे इस गाड़ी का कि कैसा साउंड है। साउंड प्रॉब्लम थी जी इस गाड़ी को और पिकअप नहीं थी इस गाड़ी की, अभी इंशाल्लाह बेहतरीन पिकअप हो जाएगी।
माशाल्लाह टैपट बना लिया हमने, ये देखें ये टैपट बना लिए, कैमे फिट कर ली। अभी इंशाल्लाह इसको स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको कि ये कैसे चलती है गाड़ी। आप हमारे साथ साथ रहिए, रात का वक्त है और आज जो अल्लाह रखा साहब है ना वो भी हमें टाइम दे रहे हैं। और ये ऑयल चेंज करने के लिए हुंडई की गाड़ी आई हुई है जी। ये हमारी गाड़ी का जो टैपट है ना ये हो गए माशाल्लाह। ये आप देखें इधर टैपट पड़े हैं जो हमने इसके टैपट बनाए हैं। तो ये आप गाड़ी का साउंड सुने माशाल्लाह, बिल्कुल VIP साउंड है गाड़ी का। ये माशाल्लाह VIP साउंड हो गया गाड़ी का। ये आप देखें गाड़ी स्टार्ट खड़ी है तो अभी माशाल्लाह बिल्कुल बंद कर दे। माशाल्लाह बिल्कुल VIP साउंड हो गया। अभी रात का वक्त है और अभी हम इसके साउंड पे काम कर रहे थे, जुमे का दिन है तो अभी इसका साउंड बना लिया। ये देखें स्टार्ट खड़ी है अभी गाड़ी माशाल्लाह, बिल्कुल 0 मीटर की तरह ये गाड़ी हो गई। अभी ये आवाज़ सुन सकते हैं आप, गाड़ी हमारी स्टार्ट खड़ी है। तो उम्मीद करते हैं जो छोटी सी वीडियो हमारी आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें। बाकी अगर कोई बंदे की गाड़ी का साउंड का कोई मसला हो तो वो डिस्कस कर सकता है कि ये क्या है गाड़ी को। जितनी मालूमात है वो शेयर करेंगे इंशाल्लाह आपके साथ।